नमस्कार आपको स्वागत जनाऊँगी आपंकर प्रिय चैनल शिक्षा मंदिर को किसी नुआ नुआ अपडेट सह कही रखी जो मैंने चैनल टी प्रथम थर विजिट करुँच चैनल टी सब्सक्राइब करूँ नोटिफिकेशन बेल दबाई दिंतु जहाँफल आम जहाँ नुआ नुआ न्यूज अपडेट अपलोड करूँ आपण पाक सीधा सख नोटिफिकेशन जापर आप सर्वप्रथम इनफर्मेशन पाइबार सफल हे और शेयर कर सांगसाथी बांटी पारे। तो चलते आलोचना करवा कौन रही आज प्रथम अपडेट कही रखी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल लिंक को टच करते और जॉइन कर जातु से समस्त प्रकार पीडीएफ उपलब्ध होती जहाँकि आपंपाई अति उपदय होता है। तो देखिए चलतु ये कौन रही प्रथम अपडेट 13 यूजी और 17 पीजी पाठपढ़ा 2022 शिक्षावर्ष नाम लिखाई युक्त 3 छात्र छात्री मान पाठपढ़ा आसंता 13 तारिख और स्नातकोत्तर पाठपढ़ा 17 तारिख आरंभ हो। शुक्रवार उच्च शिक्षा विभाग जुग्म सचिव धीरेन्द्रनाथ कर ए संक्रांत विभाग अधीन समस्त विश्वविद्यालय पीजी काउंसिल अध्यक्ष और समस्त सरकारी और बेसरकारी महाविद्यालय अध्यक्ष को चिठी लिखि जणाइछन्ति। जो छात्र छात्री छात्रावास रही नाम लिखाई से छात्रावास सब प्रकार सुविधा रखापी कहुई। उच्च शिक्षा विभाग अधीन में घरोई विश्वविद्यालय गुड़िक निर्देश पालन करेंगे। देखिए परवर्ती अपडेट मातृत्व पर छात्री जीवन गला मृत शिशु जन्म देवार 24 घंटा भितर आखि बुझिले घू उदयगिरी स्वास्थ्य केन्द्र में पकाई रखी प्रशासनिक अवहेला को दायी कले पूर्वतन विधायक कंधमाल बारंबार एभली घटना घटी चली। भवानीपटना बीओ कार्यालय केलेंकारी 39 लाख हाथई आकाउंटाट छु एक्स कैडर शिक्षकों गोटे मासर दरमा टंका टाउन थाना मामला रुजु ऑफिस स्कूटी छाड़ी फेरार। भवानीपटना कलाहांडी जिला भवानीपटना सदर ब्लॉक शिक्षा अधिकारी कार्यालय जड़े महिला आकाउंटाट शिक्षकों दरमा बाबद को प्राय 39 लाख अधिक टंका निज व्यक्तिगत बैंक अकाउंट को ट्रांसफर कर हड़प कर एने बीओ निजे भवानीपटना टाउन थाना अभियोग करने पर घटनाटी अंचल चर्चार विषय पलटि। अन्य पक्षर संपृक्त महिला कर्मचारी जनक ऑफिस स्कूटी रखी फेरार मारी जमापड़ी। कलाहांडी जिला भवानीपटना सदर ब्लॉक शिक्षा अधिकारी कार्यालय कार्यरत आकाउंटाट हेले सुचिस्मिता सुआर से जन अस्थायी कर्मचारी एक्सकेडर शिक्षकों गोटे मासर दरमा से पीएफएमएस जरिए निजर व्यक्तिगत अकाउंट को ट्रांसफर कर हड़प कर संगीन अभियोग होती। 39,30,468 टंका हड़प कर आज ब्लॉक शिक्षा अधिकारी ठाकुर साहू भवानीपटना टाउन थाना लिखित अभियोग जणाइछन्ति। तो निश्चित भाव रही गोटे बड़ अपडेट आसुची एनपीएस एंड सेकेंडरी स्कूल टीचर्स एसोसिएशन तरफ रही चिठी नूतन पेंशन योजनाभुक्त माध्यमिक शिक्षक संघ भुवनेश्वर अद्य तारीख 7/10/22 एनपीएस सेकेंडरी स्कूल टीचर्स एसोसिएशन भुवनेश्वर तरफ आज सचिवालय विद्यालय और गणशिक्षा विभाग उच्चपदस्थ अधिकारी मानक साक्षात कर शिक्षक शिक्षयित्री मान विभिन्न समस्या समाधान पर आलोचना होता। आलोचना पर अवगत हेलु जे मेथड ऑफ रिक्वायरमेंट एंड कंडीशन ऑफ सर्विस टीचर्स 2020 अनुଯାयी सेकेंडरी ब्रांच को दुई भाग विभक्त कर गोटे हूँ ओडिशा सेकेंडरी एजुकेशन कोर सर्विस द्वितीय रही ओडिशा सेकेंडरी फिजिकल एजुकेशन सर्विस। ओडिशा सेकेंडरी एजुकेशन कोर सर्विस रे विभक्त होती 3 भाग रे गोटे रही एचएम गोटे हूँ टीजीटी गोटे हूँ टीआईटीएम पुनः टीजी को दुई भाग विभक्त कर गोटे हूँ ग्रुप ए रे पीसीएम सीबीजेड आर्ट्स और अन्य हूँ ग्रुप बी लैंग्वेज टीचर संस्कृत हिंदी उर्दू और बेंगली। ओडिशा सेकेंडरी फिजिकल एजुकेशन सर्विस को 3 भाग विभक्त कर असिस्टेंट डायरेक्टर रही आईपीईपीटी कोर सर्विस कैडर लिस्ट डीएससी प्रस्तुत करथिबा किंतु टीआईटीएम को छाड़ी पीटी और टीआईटीएम कैडर लिस्ट डीओ प्रस्तुत करेंगे। लैंग्वेज टीचर हिंदी संस्कृत उर्दू तेलुगु बेंगली को प्रमोशन क्षेत्र में 16% अग्राधिकार दिज्व। सीनियर एसीएस को 84%, जूनियर एसीएस को सीनियर एसीएस को प्रमोशन दिज्व एवं यही मेथड ऑफ रिक्वायरमेंट एंड कंडीशन ऑफ सर्विस ऑफ टीचर्स 2020 अनुसार लैंग्वेज टीचर मान को स्टेट कैडरभुक्त कर पीटी टीआईटीएम को डिस्ट्रिक्ट कैडरभुक्त किंतु किसी परिवर्तन होबार संभावना अच्छी कारण ड्राफ्ट उपर फाइनेंस डिपार्टमेंटर किसी क्वेरी अच्छी आज सुधा फाइल स्टाटस एतिक रही कौन ग्रुप पर स्वतंत्र फाइल होना जहाँ अच्छी मिसिक अच्छी समस्त टीएससी को जो क्वेरी आसी गवर्नमेंट रू तापर आम पुणी मंडे जाई आलोचना करूँ। तो निश्चित भाव रही बड़ सूचना। देखिए परवर्ती अपडेट 10 रु खोल स्कूल नवेम्बर 40% कोर्स 2 वर्ष पर स्कूल श्रेणी पाठपढ़ा आरंभ होती। 2022-23 शिक्षा वर्ष जपरी छात्र छात्री 100% पाठ्यक्रम शेष होगा पिछला वर्ष किसी निर्दिष्ट कोर्स शेष हो से गणशिक्षा विभाग पक्ष स्कूल गुड़ी को सतर्क कर पूजा छुट्टी लगी स्कूल छुट्टी रही बेले आसंता 10 सब स्कूल खोल
सरकारी और सरकारी स्वीकृति प्राप्त स्कूल नवेम्बर सुधा चलित वर्ष 40% कोर्स शेष होगा लगी पूर्व निर्देश दि जाता बेले यह कड़ाकड़ी भाव लागू करने को निर्देश दि जाएगी। 2 वर्ष पिलाने श्रेणी पाठपढ़ार वंचित होता बेले तृतीय और पंचम श्रेणी पिला मध्य 60% छात्र छात्री इंग्राजी और गणित दुर्बल रही। षष्ठ 65% पिला गणित 50% पिला इंग्राजी दुर्बल अच्छा। सप्तम प्राय 55% रु अधिक छात्र छात्री इंग्राजी गणित विज्ञान अबुझा रही बेले अष्टम 60% अधिक छात्र छात्री गणित इंग्राजी विज्ञान समेत अन्य विषय दुर्बल थी जमापड़ी। तेणु चलित वर्ष श्रेणी पाठपढ़ा आरंभ होता बेले चलित वर्ष पाठ्यक्रम शेष करने सह पूर्व वर्षर पाठ जपरी पिलाने पढ़े से ओसेबा पक्ष ब्लू प्रिंट प्रस्तुत कर स्कूल को दि जाएगी। देखिए परवर्ती अपडेट। बोर्ड तरफ आरंभ है प्रक्रिया 30/22/1194 भाइस प्रेसिडेंट पाखु रही चिठी ऑल डीओ को सिलेक्शन ऑफ एग्जामिनेशन सेंटर पर रही चिठी सब प्रकार समेटिव असेसमेंट एचएससी मध्यम और स्टेट ओपन स्कूलिंग पे। You all know that the summative assessment 1 and 2 for class X will be conducted during last week of November and last week of February 2023 respectively as per notification number 1089। जेहेतु नवेम्बर लास्ट वीक रहा जाऊँगी तो से टैगिंग स्कूल गुड़ी को कौन करने पड़ो। सेंटर शुड हैव गुड इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी फॉर अकोमोडेटिंग कैंडिडेट्स एंड फॉर स्टोरेज ऑफ कॉन्फिडेंशियल मटेरियल। 2 नंबर जी स्कूल शुड बी टैग्ड टू ए सेंटर लोकेटेड विदिन 10 किलोमीटर ऑफ डिस्टेंस। स्कूल को टैग करा 10 किलोमीटर मध्य सेंटर हिसाब से। देयर शैल बी नो सेल्फ सेंटर्स कौन सेल्फ सेंटर नहीं भाइस वर्षा भी नहीं ट्रायंगुलर टैगिंग हो पार नहीं। कैंडिडेट शुड बी प्रोवाइडेड ए रिजनेबल स्पेस सो एज टू मेंटेन सोशल डिस्टेंस एज COVID-19 norms of the government। more than 200 number of candidates can be allocated to a center provided it has the facility to accommodate such a number of candidates maintaining social distance and has more than one entrance gate। 200 रु अधिक पिला मध्य अलॉट हो पारे जदि 2टा एंट्रांस गेट थी और सफिशिएंट इंफ्रास्ट्रक्चर थी। सेंटर फॉर मध्यम कैंडिडेट शैल बी सिलेक्टेड एट नीट by HSC examination center। the list of centers along with tagging school and nodal center along with tagging of examination center shall have to be approved by district level selection committee। तो district level selection committee approve करिवे। The probable number of candidates both for HSC Madhyama summative assessment and SOSC have been mailed to you for sending the list of centers and nodal centers। You are requested to send the prepared list in the same Excel format as mailed to you without any change। कौन चेंज न करी एक्सेल फॉर्मेट देवा कहुई। स्कूल नेम एंड स्कूल कोड मेल टू यू मस्ट नॉट बी चेंज एट एनी कॉस्ट बिकॉज द सेम इज आइडेंटिकल टू द बोर्ड स्कूल मास्टर। तो निश्चित भाव देखो ये गोटे बड़ अपडेट पहुँचुची नोडाल सेंटर और सेंटर आइडेंटिफाई करने विभिन्न डिस्ट्रिक्ट विभिन्न डे अच्छी कमिटी बसापी। तो निश्चित भाव ये गोटे बड़ अपडेट। देखिए परवर्ती अपडेट। 5 डाएट रे बंद है बीडी 250 सीट रे नामलेखा बंद पर निष्पत्ति। ओएस परीक्षा फल प्रकाशित तेजस्विनी टप्पर 10 रु 7 स्थान रे झीओं बाजीमात। युक्त 3 नामलेखा पुणी सुजोग 13 रु द्वितीय पर्याय नामलेखा आवेदन 27 रे प्रथम मेधा तालिका। ऑफिस ऑफ द डिस्ट्रिक्ट प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर बौद्ध रही चिठी 2137 1/10/22 टू द स्टेट प्रोजेक्ट डायरेक्टर ओसेबा को रही चिठी। ग्रीवियंस पिटिशन एक्सकेडर टीचर मानकर रही एप्लिकेशन डेटेड रही लेवल भी असिस्टेंट टीचर्स रिक्वेस्टिंग फॉर फेस्टिवल एडवांस से दाबी करिसेंती सुधीर पटनायक एक्सकेडर एवं हेंस इट इज रिक्वेस्टेड टू काइंडली इशू नेसेसरी इंस्ट्रक्शन इफ एक्सकेडर लेवल भी असिस्टेंट टीचर will be granted festival advance an amount of rupees 1 crore 4 lakh will be required for 520 numbers of ex-cadre teacher at the rate 20,000 each। तो 20,000 लेखाएं समस्त आवश्यक रही और 1 कोटी और 4 लाख टंका। तो जहाँकि रही एनक्लोजर से दाबीटी रही जनावर कारण है कि आम बौद्ध जिला सहकारी शिक्षक एक्स-कैडर शिक्षयित्री ओसेपा जॉइंट डायरेक्टर भुवनेश्वर पत्र संख्या 11,826 20/9/22 रेखरे राज्यर समस्त जिला प्रकल्प संयोजक पत्र प्रेरण कर स्पष्ट भाव लिखाई कि जिला प्रकल्प संयोजकों कार्यालय समस्त कार्यरत चुक्तिभित्तिक कर्मचारी मैंने पूजा अग्रिम पाइपर। कि बड़ दुखर विषय आम सहकारी शिक्षक एक्स-कैडर ए वंचित होचु। एक्स-कैडर और शिक्षयित्री मैंने जिला प्रकल्प संयोजक कार्यालय मासिक वेतन पाँच तेणु आम्भ मान पूजा अग्रिम देवार सुविचार करने दाबी रही। देखिए परवर्ती अपडेट।
ऑफिस ऑफ द डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर बौद्ध ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर को रही जेठी 1/10/22 रे 4508 एवं बौद्ध हरभंगा कंटामाल को रही प्रोविजनल ग्रेजुएशन लिस्ट पब्लिश होती। लेवल VA रो लेवल VB को सीनियर टीचर पोस्ट प्राइमरी एंड अपर प्राइमरी कैटेगरी 1 and 2 ऑब्जेक्शन सजेशन thereon with reference to the subject cited above the provisional gradation list of elementary teachers from level VA to level VB senior teacher post both primary and upper primary कैटेगरी 1 और 2 सेंड करा जायछि इनवाइटिंग ऑब्जेक्शन सजेशन विदिन ए पीरियड ऑफ 15 डेज 15 दिन मध्य सब ऑब्जेक्शन और सजेशन देवा पई को जायछि। जदि कौन ऑब्जेक्शन आसी था तो से कंसर्न टीचर मानकर सिग्नेचर सहित से देवाई कहुई चिठी। तो एपटे लेवल VA टू लेवल VB सीनियर टीचर प्राइमरी एंड अपर प्राइमरी कैटेगरी 1 and 2 मध्य रही चिठी। तो ये कहुई विदिन 15 डेज देवाई तो निश्चित रही गोटे बड़ अपडेट। देखिए परवर्ती अपडेट। तो ये प्राथमिक शिक्षकों कैटेगरी 1 और कैटेगरी 2 हिसाब से विभिन्न लिस्ट बाहरी कैडर लिस्ट तो निश्चित रही गोटे खुशी खबर। देखिए परवर्ती अपडेट। सबुठ बड़ अपडेट रही गवर्नमेंट ऑफ ओडिशा तरफ SME डिपार्टमेंट लेटर नंबर रही 20,979 डेटेड रही 7/10/22 धर्म हासदा पाखु रही चिठी एडिशनल सेक्रेटरी गवर्नमेंट पाखु रही चिठी कंट्रोलर अकाउंटेंट ओडिशा भुवनेश्वर एंटाइटल ऑफ रिटायरमेंट ग्रेचुटी डेथ ग्रेचुटी इन रेस्पेक्ट ऑफ एम्प्लॉइज कवर्ड अंडर एनपीएस अंडर कवर होता समस्त ग्रेचुटी और डेथ ग्रेचुटी रिटायरमेंट ग्रेचुटी बाबद in inviting a reference to the subject cited above, I am directed to say that several representations have been received in this department from different associations of primary school teachers regarding non-release of retirement and death gratuity benefit in favor of the retired and expired elementary teachers, those who are working in government establishment and covered under NPS to redress their grievance. The matter was moved to the finance department for views regarding their entitlement for retirement and death gratuity benefit. तो बहुत गुड़े ग्रीभियंस आसी से जो रिटायरमेंट और डेथ ग्रेचुटी रिलीज होना। फाइनेंस डिपार्टमेंट इज ऑफ द ओपिनियन दैट द प्राइमरी स्कूल टीचर्स ऑफ ऑल कैटेगरीज दैट इज गवर्नमेंट एंड एडेड आर काउंटेड गवर्नमेंट एम्प्लॉइज से गवर्नमेंट एम्प्लॉइज हिसाब से काउंटेड होती। Hence they are eligible for DCRG से DCRG available eligible NPS as per FD circular 14/12/2017 तो से 14/12/2017 गाइडलाइन अनुसार से eligible। Therefore you are requested to take necessary steps for release of the retirement and death gratuity benefit in favor of the retired expired elementary teachers covered under NPS as per finance department circular number 36,913 डेटेड 14/12/17 तो निश्चित भाव ए गोटे कथा बुझा पड़ी सरकार मानी एवं खूब शीघ्र आसवा जाऊँगी खुशी कथा आसी जाइए। तो निश्चित भाव ये रही एवं चिठी प्राथमिक शिक्षक रही गोटे खुशी संभार रही रिटायरमेंट ग्रेचुटी और डेथ ग्रेचुटी खूब शीघ्र अकाउंटेंट जनरल कंट्रोलर जो रही से रिलीज कराइबे। तो निश्चित भाव ये रही गोटे बड़ अपडेट। तो परवर्ती अपडेट आसी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन डिपार्टमेंट ऑफ स्कूल एजुकेशन एंड लिटरेसी तरफ PM पोषण डिवीजन आसी 7 अक्टोबर 2022 रे प्रिंसिपल सेक्रेटरी सेक्रेटरीज एजुकेशन एंड नोडल डिपार्टमेंट ऑफ ऑल स्टेट्स ऑफ एंड यूनियन टेरिटरीज ऑफ फॉर PM पोषण स्कीम समस्त स्टेट को एवं यूनियन टेरिटरी को चिठी रही रिविजन ऑफ मटेरियल कॉस्ट मटेरियल कॉस्ट रिविजन होती जोटि पूर्व था कुकिंग कॉस्ट एट द रेट 9.6% विथ इफेक्ट फ्रॉम 1 अक्टोबर 2022 ड्यूरिंग 2022-23 अंडर PM पोषण स्कीम रिगार्डिंग। तो 1 अक्टोबर जहाँकि आसी रिवाइज होती I am directed to inform you that it has been decided with the approval of the competent authority to increase the material cost earlier known as cooking cost by 9.6% over and above the existing cooking cost under PM पोषण scheme with effect from 1 October 2022 for the year 2022-23। तो यहाँ आगु कुकिंग कॉस्ट थिला एबे मटेरियल कॉस्ट हिसाब से कहा जाउछि एवं 9.6% इंक्रीज होइछि। The material cost will be shared between the center and states as per the approved funding pattern। Funding pattern जहाँ थिला 90:10 एवं for north eastern region state एवं to Himalayan state union territories of Jammu and Kashmir और 100% for union territories without legislature जो लेजिस्लेचर ना से 100% देवे एवं अन्य नॉर्थ ईस्टर्न रीजन एवं दुईटी हिमालयन स्टेट्स एवं यूनियन टेरिटरी जम्मू एंड काश्मीर 90:10 रही।
and 60:40 for the other state, as well as the two union territories with the legislature Delhi and Puducherry. The revised rate material cost is admissible with effect from 1/10/22 for Balbatica primary and upper primary classes would be as under. तो देखो कौन रही जोटा स्टेज बालबाटिका एंड प्राइमरी रिवाइज मटेरियल कॉस्ट रही 5 टंका 45 पैसा, अपर प्राइमरी रही 8 टंका 17 पैसा, जैसे 8 टंका 10 पैसा था, एपटे 5 टंका 42 था। रिवाइज होती मात्र 3 पैसा, ये हूँ 7 पैसा, जहाँ मध्य सेंटर शेयर रही 3 टंका 27, 2 टंका 18, एपटे 4 टंका 90 और 3 टंका 27, जोटा कि 60:40 90:10 रही 4.91 सेंटर शेयर, 0.54 रही स्टेट शेयर और 7.35 रही सेंटर शेयर, 0.82 रही स्टेट शेयर। तो सेंटर रही जो 100% रोचे विदाउट लेजिस्लेचर से 100% रोचे। एबव मटेरियल कॉस्ट रेट्स indicates the minimum mandatory contribution by state government, union territory administration. However, state and union territory may contribute more than their prescribed share. तो यहाँ मिनिमम तक रखा जाए, अधिक शेयर दे पारती स्टेट माने, union territory contributing more than their minimum mandatory share from their own resources for providing meals with augmented nutrition under PM Poshan scheme. You are requested to disseminate the above increase in the material cost to all concerned and the field functionaries up to school and cooking agency level to ensure prompt implementation of the revised material cost with effect from 1st October 2022. तो 1st October 2022 लागू होती। दिस इश्यूज विथ द कनकरेन्स ऑफ द मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर भाइट रही फाइल नंबर अनुसार 27 सेप्टेम्बर 2022 यहाँ इश्यू होती। तो निश्चित भाव रही गोटे बड़ अपडेट और किसी परिमाण आश्वस्ति मिली कुकिंग कस्ट रिवाइज हो जाए। तो निश्चित भाव रही गोटे बड़ अपडेट। तो ये रही बर्तमान बड़ अपडेट। एमती किसी नुआ अपडेट्स हम पुणी आसबि आपन सामना को। चैनल टी देखते धन्यवाद रही। नमस्कार, जय जगन्नाथ।